देखिए दोस्तों, ऐसा फ्रैक्शन अगर एग्जाम में आ जाए तो घबराना नहीं है। आपको करना क्या है, इस वाले नंबर से 2469 यानी 2469 जो लिखा हुआ है उससे एक कम लिखेंगे 2468। यहाँ 2469 है, उससे एक कम लिख दिया हमने 2468। अब क्या करना है कि इन दोनों का डिफरेंस लेंगे, यानी 219 नीचे है, 219 नीचे लिख लेंगे। ठीक है, जो नीचे लिखा हुआ है वो नीचे लिखेंगे। और क्या करना है, 219 में से 17 को माइनस करेंगे तो 219 में से 17 जाएगी तो कितना बचेगा, 202। यही क्या है हमारा इसका आंसर होगा। आई बात समझ में? कितनी देर लगी? कोई देर नहीं लगी। ठीक, और अगर आपकी समझ आया हो तो इसका कमेंट में जल्दी आंसर दीजिए।